अस्सलाम वालेकुम। हमने स्टार्ट किया हुआ था एक्यूट एंड क्रॉनिक इन्फ्लेमेशंस ऑफ द लैरिंग्स, जिसमें एक्यूट लैरिंजाइटिस और एक्यूट एपिग्लोटाइटिस की हमने वीडियोस में देख लिया था ना। अभी जो हमारा रहता है दैट इज़ ट्रीटमेंट ऑफ द एक्यूट एपिग्लोटाइटिस कि हमें ट्रीट कैसे करना है। तो सबसे पहले तो मैंने आपको दिखाया कि वो बच्चा जो है वो किस तरह की स्टेट में था ना। ट्राइपॉड साइन उसने शो किया था और ड्रूलिंग ऑफ स्लाइवा था। डीज हमने देखे थे 5 डीज। तो अब ऐसे बच्चे को तो हमने हॉस्पिटलाइज़ करना है ना, सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसमें रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन की बहुत ज़्यादा जो है वो डेंजर होता है। तो हॉस्पिटलाइजेशन आपका सबसे पहले है कि हॉस्पिटलाइज करके उसको एंटीबायोटिक्स देनी चाहिए। अब यहाँ पे मैंने ये दवाई जो है ये वाली बना दी हुई है क्योंकि पिक्चर मेरे पास नहीं थी, लेकिन अब जो है ना आपने यहाँ पे जो है वो आईवी देनी है एंटीबायोटिक्स, ठीक है। ये याद रखना है क्योंकि वो अब बच्चा है ना, तो वो तो कैसे खाएगा ओरल, खुद सोचे ओरल कैसे खाएगा, उसका सारा गला बंद हुआ हुआ है, एपिग्लोटिस सारा उसका इन्फ्लेम हुआ हुआ है, तो कैसे खाएगा ना, तो खा नहीं सकता। तो उसको हम आईवी रूट से या आई इंट्रावेस्कुलर जो है वो देंगे जल्दी से एंटीबायोटिक्स, जिसमें हम मोस्टली एम्पिसिलिन और 3rd जनरेशन सेफ्लोस्पोडिन्स देते हैं अगेंस्ट द एज इन्फ्लुएंजा। मैंने आपको इसका कॉजेटिव एजेंट एज इन्फ्लुएंजा बताया, तो उसके अगेंस्ट आपने जल्दी से आईवी एंटीबायोटिक्स देनी है, ठीक है। एमोक्सिसिलिन और 3rd जनरेशन सेफ्लोस्पोडिन्स। उसके बाद जो थर्ड चीज़ आती है वो है हमारी ये भी IM देनी है, आई इंट्रावेस्कुलर और इंट्रावेस्कुलर जो कि आपने देने हैं स्टेरॉइड्स, हाइड्रोकॉर्टिसोन और डेक्सामेथासोन, ठीक हो गया, ये आपने दे दिया। उसके बाद उसको पानी, एडिक्वेट हाइड्रेशन, क्योंकि वो खा नहीं सकता ना, उसका सारा गला बंद है, तो हमने उसको पानी देना है ताकि मतलब पानी की फॉर्म में जो है पारेंटल फ्लूइड्स उसको देने हैं। ये मैंने पानी बनाया हुआ है लेकिन इसको पारेंटल फ्लूइड्स देने हैं, ठीक है। एडिक्वेट हाइड्रेशन उसकी मेंटेन करनी है, उसकी ऑक्सीजन और ह्यूमिडिफिकेशन मेंटेन करनी है, और अगर बहुत सीवियर केस हो तो हमने ट्रैकियोस्टमी कर देनी होती है। ये इसका ट्रीटमेंट है। उसके बाद ये हम बाकी नेक्स्ट करते हैं स्टार्ट एक्यूट लेरेंजो ट्रैकियोब्रोंकाइटिस, ठीक है। अब हमने ना इसको कंपेयर करना है एपिग्लोटाइटिस के साथ और एक्यूट लेरेंजाइटिस के साथ। मोस्टली हमने इसको कंपेयर करना होता है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस के साथ। अब हम इसको डिस्कस करते हैं, लेकिन एंड पे हम इन दोनों के डिफरेंसेस देख लेंगे जो मेजर होते हैं, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले आता है एक्यूट ट्रेकियोब्रोंकाइटिस, एक्यूट लेरेंजियो ट्रेकियोब्रोंकाइटिस। इससे आपको क्या समझ आ रही है कि दिस इज़ द लेरिंग्स ऊपर करके फिर ये ट्रेकिया होता है और ट्रेकिया के नीचे आपके ब्रोंकाई होते हैं। तो इसमें क्या होगा, एक्यूट लेरेंजियो ट्रेकियोब्रोंकाइटिस मीन्स कि इसमें इन्फ्लेमेशन होगी लेरिंग्स की, ट्रेकिया की और ब्रोंकाई की, ठीक है। यही आपको समझ आ रही है ना। तो ये जो है ना ज़्यादा कॉमन होता है, जो ये एक्यूट लेरेंजियो ट्रेकियोब्रोंकाइटिस है ना, इसका दूसरा नाम क्रूप होता है। हम क्रूप ही देखें, छोटा सा नाम है तो इजीली हम प्रोनाउंस कर सकते हैं। क्रूप इसका दूसरा नाम होता है, ये ज़्यादा कॉमन होता है एज़ कम्पेयर टू एक्यूट एपिग्लोटाइटिस, ठीक है। और इसमें जो मोस्टली एज कॉमन होती है वो होती है 6 मंथ्स to 3 years, ठीक है। अब वो आपको पीछे एक्यूट एपिग्लोटाइटिस की एज याद है ना, वो हमारी 2 ईयर्स से लेके जो है 7 ईयर्स तक के बच्चों के अंदर हो रहा था, ठीक है। 2 to 7 ईयर्स में हो रहा था। ये जो है 6 मंथ्स के बच्चे से लेके 3 ईयर्स तक बच्चे में हो सकता है। ये छोटा सा बच्चा मैंने इसलिए यहाँ पे शो करवाया, ठीक है। अब देखें होता क्या है, मेल चिल्ड्रन ज़्यादा इसमें इफेक्ट होते हैं और ज़्यादातर ग्राम पॉजिटिव इसमें जो बैक्टीरिया होता है वायरस इन्वॉल्व होता है। ये वायरल इन्फेक्शन है। वो जो बैक्टीरियल था पीछे वाला एच इन्फ्लुएंजा की वजह से, तो ये वायरल इन्फेक्शन होता है, पैरा इन्फ्लुएंजा टाइप 1 और 2, ठीक है। अब इसमें देखें कि जो है ना, ये नॉर्मल लेरिंग्स होता है, अंदर ये ट्रेकिया होता है। मैंने इसकी पिक्चर आपको पहले भी दिखाई थी। ये वोकल कॉर्ड्स होते हैं। इन्फ्लेम लेरिंग्स में ये देखें सारे वोकल कॉर्ड्स सराउंडिंग स्ट्रक्चर जो है वो इस तरह से हुए हुए हैं। और साथ में ये देखें ग्रुप में मेजर चेंज क्या आता है। ग्रुप में होता क्या है, ये देखें कि ये वाला जो रीजन है ना, ये वाला, ये ग्लॉटिस वाला पोर्शन है, ये जो इस तरह से पोल्स दिखाए हुए हैं आपके पास, उसके ऊपर वाला सुप्रा ग्लॉटिस पार्ट है और ये नीचे वाला इंफ्रा ग्लॉटिस पार्ट है, ठीक है। और नीचे ट्रेकिया है, तो ये इजीली एयर इसमें से गुजर रही है, ठीक है। लेकिन क्रूप में क्या होता है कि जो इंफ्रा ग्लॉटिस वाला पार्ट होता है ना, यहाँ पे क्या होता है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, सुप्राग्लॉटिस जो एरिया होता है, सुप्राग्लॉटिस ये वाला जो पार्ट होता है, इसमें क्या होता है कि स्वेलिंग हो जाती है और वो रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। और थिक हमारे पास सेक्रीशन जो है वो प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती हैं, क्रस्ट हो जाती हैं। तो अब जब ये एरिया इन्फ्लेम हो जाएगा ना, तो उसकी वजह से क्या होगा कि नीचे जो है हवा नहीं गुजर पाएगी ना, तो जब वो एयर जाएगी अंदर, तो उसकी वजह से जो बच्चा सांस ले रहा होगा इंस्पिरेशन में, उसकी वजह से एक करेक्टरिस्टिक जो है ब्रीदिंग साउंड आएगी, जिसको हम स्ट्राइडर कहते हैं। इसकी वॉइस मैंने जो है प्लेलिस्ट में ऐड कर दी है, वो आपने देख लेनी है, ठीक है। ऐसा बच्चा जो होता है वो फीवर के साथ होता है। फीवर इस बच्चे को हुआ होगा 39 to 40 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। उसके अलावा जो है ये क्रूपी कफ शो कर रहा होगा। इसकी हम देखते हैं अभी कौन सी कफ होती है।
तो ये मेन जो है ना कि ग्रुप है जिसमें कॉज क्या है, पैराइन्फ्लुएंजा टाइप 1-2, ठीक है। सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकते हैं। पैथोलॉजी क्या है कि जो है हमारे पास जो ग्लॉटिक रीजन है, सुपर ग्लॉटिक रीजन, वहाँ पे जो है क्या हो गई है एडिमा वगैरह हो गया है, इन्फ्लेमेशन हो गई है, जिसकी वजह से एक्सक्रीशंस बहुत ज़्यादा हो गई हैं, ब्लॉक हो गई है एयरवे, बच्चे को फीवर हो गया है, इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर हो रहा है। अभी हम देखते हैं क्या होता है। ये देखें, इस तरह की कंडीशन होती है बच्चे की, ठीक है। ये जो अंदर की तरफ इसकी चेस्ट गई हुई है, चेस्ट रिसेशन कहते हैं इसको, अंदर की तरफ इसकी जो है गई होती है। आपकी बुक में लिखा हुआ है इसका भी कि सुप्रास्टर्नल या इंटरकोस्टल रिसेशन हो जाती है, चेस्ट ऐसे अंदर की तरफ चली जाती है। इतनी बुरी कंडीशन होती है बच्चे की, ठीक है। जब सारा जो है मतलब लेरिक्स भी इन्वॉल्व हो गया, ट्रेकिया भी और ब्रोंकाई भी, सब इन्फ्लेमेशन से भरे हुए। अब जो कैरेक्टरिस्टिक उसकी जो साउंड आएगी ना, वो सील बार्किंग कफ होती है, जिसको हम स्ट्राइडर कहते हैं। इसकी आवाज़ मैंने जो है वो डाल दी है प्लेलिस्ट में, मैं अगेन बोल रही हूँ, आपने ज़रूर सुन लेनी है ताकि आपको डिफरेंशिएट होकर ग्रुप की आवाज़ कैसी होती है, स्ट्राइडर की कैसी होती है, सारी आपने आवाज़ें सुन लेनी है, ठीक है। सील जो है ना, ये आपको पता है, ये जो सील्स होते हैं हमारे, ठीक है, इनकी तरह की जो है ना, ये जैसे बोलते हैं ना वैसी आवाज़ होती है, सील बार्किंग का, ठीक है। तो ये होता है। और क्या होता है, जब हम एक्सरे करवाते हैं ना, तो एक्सरे में हमारे पास स्टीपल साइन आता है। ये स्टीपल क्या होता है कि जो चर्च के ऊपर, आपको पता है, ये टॉल पॉइंटेड सा एरिया होता है इस तरह का बना हुआ। इसी तरह हमारा जो ऊपर से जब ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है ना लेरिंग्स की, तो ट्रेकिया नीचे से खुला हुआ है ना, तो ये ऐसे ऐसे अपीयरेंस आएगी, स्टीपल साइन इसको हम कहते हैं, एक्सरे पे आएगी, ठीक है। ये बात होती है। अच्छा, तो इसका हम ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, जैसे हमने एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में बच्चे को जल्दी जल्दी जो है वो हॉस्पिटलाइज़ किया था, इसमें भी हॉस्पिटलाइज़ करना ज़रूरी होता है। जैसे वहाँ पे हमने एंटीबायोटिक्स दिए थे, यहाँ पे भी हमने एंटीबायोटिक्स जो है वो देने हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पे हमने आईवी दिए थे, यहाँ पे जो है हम एम्पेसिलिन देंगे डिवाइडेड डोजेस में, ठीक है। उसके बाद जो है हम यहाँ पे स्टेरॉइड्स भी देंगे। स्टेरॉइड्स हम जो है वो हाइड्रोकॉर्टिसोन देते हैं, ठीक है, उसी तरह, और ताकि वो एडिमा कम हो जाए, ठीक है। पारेंटल फ्लूइड्स हम देते हैं ताकि डिहाइड्रेशन उसी तरह कम हो, मतलब ट्रीट हो सके, क्योंकि वो खा पी नहीं सक रहा, ठीक है। इसके अलावा हम एड्रीनालिन देते हैं, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहले हमने किसी पे भी नहीं पढ़ा। एड्रीनालिन की पिक्चर आपने अभी देखी है, नहीं। तो एड्रीनालिन हम यहाँ पे क्यों देते हैं, क्योंकि यहाँ पे ब्रोंकोडायलेशन की हमें ज़रूरत पड़ी हुई है, क्योंकि यहाँ पे हमारे ब्रोंकाई भी इन्फ्लेम है, तो हम एड्रीनालिन देते हैं ब्रोंकोडायलेटर, ठीक है। और ये तो आपने पहले भी पढ़ लिया है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में, मीन्स दैट कि सिर्फ डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है एड्रीनालिन की, ठीक है। बाकी सारा वही है कि हमने जो है वो हॉस्पिटलाइज़ करना है, एंटीबायोटिक स्टेरॉइड्स देने हैं, पारेंटल फ्लूइड्स देने हैं, इंट्यूबेशन करनी है, और ह्यूमिडिफिकेशन और ऑक्सीजन मेंटेन करनी है बच्चे की, ठीक है। तो ये इसका ट्रीटमेंट है। उसके बाद ये मैंने डिफरेंशिएटिंग चीज़ बता दिया यहाँ पे कि एपिग्लोटाइटिस में थंब साइन मिलता है, जो हमने देखा था थंब बना होता है इस तरह करके, ठीक है। और स्टीपल साइन में, और जो ग्रुप होता है उसमें हमें स्टीपल साइन मिलता है, जो चर्च का ऊपर वाला बनता है, यही डिफरेंस है इनका, ठीक है। और डिफरेंसेस भी हम देख लेते हैं। एक बात रह गई थी, ये जो मैंने आपको एपिग्लोटाइटिस पढ़ाया था ना, मैंने आपको बताया था कि जब हम देखते हैं अंदर की तरफ एपिग्लोटिस को, ठीक है, तो हमें ना ये जो अपीयरेंस देता है, ये राइजिंग सन अपीयरेंस देता है, ठीक है। ये बुक में नहीं लिखा हुआ मेरे ख्याल से, तो आपने लिख लेना राइजिंग सन अपीयरेंस देता है ये ट्रैक के एपिग्लोटिस में हमें नज़र आता है। ऐसा लगता है नीचे से सूरज ऊपर निकल रहा है। यहाँ पे हम डिफरेंसेस कंबाइन कर लेते हैं। आपकी बुक में जो टेबल बना हुआ है 58.1, उसमें डिफरेंसेस आपने लिखे हुए हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब उसमें डिफरेंसेस है, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस जो होता है वो हीमोफिलस टाइप बी की वजह से होता है, ठीक है। और ये एक डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस ये है कि ये 2 to 7 ईयर्स के एज में होता है, ठीक है। इसमें जो है प्रोड्रोमल साइंस नहीं होते, ठीक है, ये एकदम ही होगा, क्यूट होगा, ठीक है। मतलब कि इसमें जो प्रोड्रोमल साइंस होते हैं पहले की तरह, पहले जो आ रहे होते हैं वो नहीं होते, ठीक हो गया, ये होता है। उसके बाद इसका जो ऑनसेट होता है वो सडन होता है, मतलब कि प्रोड्रोमल सिम्टम्स नहीं है तो ये सडन होगा, ठीक है। ये बात करने वाली है, सडन ऑनसेट होगा, फीवर एकदम से हाई हो जाएगा बच्चे का, ठीक है। एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में क्योंकि बैक्टीरिया है, ये मेन रीज़न है फीवर की। पता है आपको, बैक्टीरिया जो होते हैं उनकी वजह से हाई ग्रेड फीवर होता है ना, तो इस वजह से यहाँ पे हाई ग्रेड फीवर होगा हीमोफिलस की वजह से। पेशेंट की जो लुक होगी वो टॉक्सिक होगी, और मैंने आपको बताया था कि इसमें ट्राइपॉड उसका जो है ना साइन होता है। इसमें कफ इतनी हास नहीं होती, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में कफ इतनी नहीं होती। स्ट्राइडर इसमें जो है प्रेजेंट होता है, और ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। स्ट्राइडर होता है इसमें। उसके अलावा ओडाइनोफेजिया इसमें जो है वो होगा,
पेशेंट से जो है वो खाने में मतलब एडोनोफेजिया में मतलब पेनफुल स्वेलिंग होती है, तो खाया नहीं जा रहा होगा, पेशेंट की ड्रूलिंग ऑफ स्लाइवा हो रहा होगा, ये वाला देखें, ठीक है। तो ये बात होती है। और रेडियोलॉजी में हमें थंब साइन मिलता है, ठीक है, ये है। अगर हम डिफ्रेंशिएट करें फ्रॉम द क्रूप, तो क्रूप में जो कॉजेटिव एजेंट है वो ये ह्यूमन पेपिलोमा कह रही हूँ, ह्यूमन पैराइन्फ्लुएंजा वायरस है। उसमें क्या था, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा था, जिसकी वजह से उसमें फ़ीवर ज़्यादा था, इसमें फ़ीवर कम होगा, ठीक है। उसमें बच्चा जो है वो 2 to 7 ईयर्स का था, इसमें बच्चा जो है वो 3 months to 3 ईयर्स का होगा, ठीक है। से एक और डिफरेंस होता है कि एक्यूट एपिग्लोटाइटिस जो है वो एपिग्लोटिस वाले रीजन में है ना, तो सुप्राग्लोटिक्स लेरिंग्स इन्वॉल्व करेगा। यहाँ पे क्योंकि नीचे ट्रेकिया ब्रोंकाइटिस सारे इन्वॉल्व है, तो ये सब ग्लोटिक एरिया इन्वॉल्व करेगा, ठीक है। उसमें प्रोड्रोमल सिम्टम्स नहीं थे, ऑनसेट उसका सडन था। यहाँ पे प्रोड्रोमल सिम्टम्स आएंगे, ठीक है, और ऑनसेट जो है वो सडन ही होगा, स्लो होगा, ठीक है। यहाँ पे फीवर कम होगा, पेशेंट की लुक इतनी टॉक्सिक नहीं होगी, लेकिन ये देखें चेस्ट इन ड्राइंग होगी, ठीक है, इसको कहते हैं सुप्रास्टर्नल या इंटरकोस्टल रिसेसिंग। ये पिक्चर्स आप याद कर लें, बहुत से डिफरेंसेस बन जाते हैं, ठीक है। और जो हमारे पास होती है कफ, ठीक है, कफ जो एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में वो नहीं थी। यहाँ पे जो कफ होगी वो बार्किंग सील लाइक कफ होगी, ठीक है, तो मैंने आपको बताई थी। अच्छा, स्ट्राइडर जो है वो यहाँ पे भी प्रेजेंट होगा। और ओडाइनोफेजिया जो है वो हमारे पास यहाँ पे नहीं है। ओडाइनोफेजिया पेनफुल स्वेलिंग यहाँ पे नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एपिग्लोटिस की ऐसा इन्वॉल्वमेंट नहीं है। यहाँ पे नीचे जो सब ग्लोटिक एरिया वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है, तो इस वजह से खाने में पेनफुल नहीं होगा, खाना पेनफुल नहीं होगा, ठीक है, नॉट पेनफुल स्वेलिंग, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा, उसके बाद आ जाता है कि रेडियोलॉजी में वहाँ पे एक्यूट एपिग्लोटाइटिस में हमें थंब साइन मिल रहा था, यहाँ पे हमें स्टीपल साइन मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे स्टेरॉइड ज़रूर देने होते हैं बच्चे को, ठीक है, उसके साथ उसके बगैर काम नहीं चलता। तो ये डिफरेंसेस हैं। उसमें हीमोफिलस था, इसमें ह्यूमन पैराइन्फ्लुएंजा है। उसमें 2 to 7 ईयर के बच्चे थे, इसमें छोटे बच्चे हैं। इसमें जो है वो बार्किंग सी लाइक कफ है, वो हमारे पास सुपराग्लोटिस एरिया में था, ये सब ग्लोटिस एरिया में है। उसमें थंब साइन था, इसमें स्टीपल साइन है। तो बहुत से डिफरेंसेस आपके मैंने बनवा दिए, और टेबल आपने अच्छे से याद कर लेना है। इसके हम पास पेपर्स डिस्कस कर लेते हैं कि इमरजेंसी डिपार्टमेंट में आपको बुलाया गया, वहाँ पे एक छोटा सा 6 साल का बच्चा था, ठीक है, और उस जो है वो उसको फ़ीवर हुआ था और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ थी, ठीक है। अब आपने उसको देखा तो उसने ट्राइपॉड पोजीशन बनाई हुई थी, तो डायग्नोसिस आपका क्या होगा। सबसे पहले तो वो वाली पिक्चर याद कर लें, 2 to 7 ईयर्स ऑफ एज में मोस्टली कॉमन होता है, फ़ीवर होता है, बिकॉज़ ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इसमें हमारा एच इन्फ्लुएंजा इन्वॉल्व होता है, ठीक है। और तीसरी चीज़ शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, फीवर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, ये तो हो गया। उसके बाद ये है कि ट्राइपॉड पोजीशन है, तो ये कौन सा होगा, तीनों में से एक्यूट लेरेंजाइटिस होगा, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस होगा, या जो है वो क्रूप होगा, क्या होगा, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस होगा। ट्रीटमेंट आपने इसके लिख लेना है, ठीक है। वो जो मैंने आपको बताया था, हॉस्पिटलाइजेशन, एंटीबायोटिक्स, स्टीरॉइड्स, एडिक्वेट हाइड्रेशन, ह्यूमिडिफिकेशन, ऑक्सीजनेशन एंड द इंट्यूबेशन और ट्रेकियोस्टमी, ठीक है। नीचे आपको दोबारा पूछा हुआ है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस क्या है, उसकी मैनेजमेंट आपने कैसे करनी है। उसके बाद ये वाला देख लें, 2 ईयर ओल्ड बेबी है, उसको फ़ीवर हुआ हुआ है 101, मतलब इतना ज़्यादा नहीं है, हाई ग्रेड फीवर नहीं है, और 2 ईयर्स का है। बार्किंग कफ है, सी लाइक बार्किंग कफ है, तो इसकी पैथोफिजियोलॉजी आपने लिखनी है, ठीक है। और हिस्ट्री, नेचुरल हिस्ट्री क्या है, और इसको ट्रीट कैसे करोगे आप। सो दिस इज़ ऑल अबाउट दिस टॉपिक्स।